बस गाइस जाके सब्सक्राइब कर दो। और चलिए आज की सीन जो है वो, तो गाइस यार आप देख सकते हैं कि क्रैश हो गया था खतरनाक वाला। और अभी बैंडेड वगैरह लगाइए हाथ पे। और अभी हमारे साथ जुड़े हैं भाई डुकाटी। तो गाइस आप देख सकते हैं कि आज हमारे साथ है एक इंटरसेप्टर PB13 और हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप देख रहे हैं द PB35 राइडर। और आज की जो राइड है वो जल्दी में शुरू होने वाली है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि फाटक हमारा बंद है और राइड शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई भाई। मोड़े बड़ा टाइम लग जाएगा यहाँ पे। मोड़ रहा है अक्षय रिकॉर्ड हुआ। रिकॉर्ड तो करता। तो गाइस यार आज का सीन कुछ ऐसा कि हमारा हो गया क्रैश और आप देख सकते हैं बहुत कम ब्लड निकला। और बाइक में जो है नुकसान तो नहीं आया, बच गई, पर लगा नहीं मुझे बच जाएगी। और देख सकते हैं कि बहनचोद इसकी जो ये है इंडिकेटर साइड है वो उसका कांड हो गया। और ग्रिप उड़ गई है भाई, ये उड़ गया। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी क्रैश हो गई है खतरनाक वाली। तो कोई नहीं गाइस, राइड मार्क कहते हैं, फिर इसको करवाते हैं चेंज। और देख सकते हैं कि मूंग एलवी में भी लीक वगैरह हो रहा है, तो कोई नहीं, ठीक करवा लेंगे, कोई सीन नहीं है। बस गाइस जाके सब्सक्राइब कर दो। देख लो ज़्यादा नहीं लगी इधर, ज़्यादा नहीं लगी। तो गाइस यार अभी सीन कुछ ऐसा हो गया कि बाइक खतरनाक क्रैश हो गई है। और राइड का भी मन तो मेरा है बहुत ज़्यादा, पर क्या करें, फिर राइड कंटिन्यू करनी तो पड़ेगी। और कोई नहीं गाइस, राइड कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस यार आप देख सकते हैं कि क्रैश हो गया था खतरनाक वाला। और अभी बैंडेड वगैरह लगाइए हाथ पे। और अभी हमारे साथ जुड़े हैं भाई डुकाटी और अपनी बाइक। और आपको पता है सारी सुपर बाइकें वगैरह जो है हमारे साथ जा रही हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारा सेटअप पूरा तैयार हो चुका हुआ है। और सारे महंगे नशे गोप्रो ये वो। और ऐसी भी है, देखो अपनी बाइक जो है काफ़ी सेक्सी मॉडिफाई कराई है। और हार्ले वगैरह भी जा रहे हैं हमारे साथ। आगे जा रही है एक Z900। और Z900 के साथ साथ आप देख सकते हैं कि मेरी बाइक का क्रैश हो गया और जो गियर लीवर है वो हो गया टूट। और हमें दोबारा से ग्रिप वगैरह सारा चेंज करवाना पड़ेगा। और इसका जो रेस्ट है ना, क्या बोलते हैं, लीवर रेस्ट और जो भी इसको बोलते हैं, ये आप देख सकते हैं कि वो भी क्रैश हो गया, टेढ़ा हो गया। और भाई लोगों ये देखिए तो टूट चुकी है। तो चलिए गाइस कोई बात नहीं, करवाते हैं इसको ठीक और मिलते हैं आपको राइड पे। तो गाइस आप देख सकते हैं कि आज हमारे साथ है एक इंटरसेप्टर PB13 और ये देखो Z900 ने जो क्रूज कंट्रोल लगा लिया अपनी बाइक को। और देखिए काफी मजे से सेक्सी जाते हुए। और ये देखिए गाइस डाउन शिफ्ट। और ये देखो
अभी आप देख सकते हैं कि हमारे साथ जो है C900 डुकाटी इकट्ठे कर रहे हैं और अभी उनकी बातें चेक करो भाई, मजेदार सेक्सी। और ऐसे भी है कि शूज देखो, शूज इतने सेक्सी है ना कि पीछे से ही लग रहा है कि वाह क्या बात है, कुछ वगैरह चीज डाली हुई है। तो ये देखो भी फ्लाई भाई शायद मिल जाए। आप देख सकते हैं कि काफी ज्यादा पटाखे मारते हुए बाइक जा रही है मजे से। हाँ भाई क्या हाल है भाई? चक्की नहीं ऊपर आजा ममून ममून। आप नींद चेक करिए, तगड़े नींद जा रहे हैं। मजेदार नींद जाएंगे भाई लोग, मजेदार। भाई आप देख सकते हैं कि एलसीबी काफी खतरनाक वाले लीड कर रहे हैं मजेदार। और ये हमारे साथ चल रही है एक हार्ले HR नंबर। और आपको पता है कि क्रैश हो गया हुआ हमारा, और फिर भी हम बाइक चला रहे हैं कैसे भी तरीके से। और आपको पता गला भी काफी खराब है, अगली ब्रेकें जो है वो फेल होने की कगार पे है। तो गाइस अभी आप पहुंचे कुछ इस तरह की जगह पे, और आप देख सकते हैं कि रोड सारी है खराब, और हमारे राइडर्स वगैरह जो है वो अभी आहिस्ता आहिस्ता ही चल रहे हैं। अभी क्या हाल है? ये फिलहाल ठीक है। और बाकी तो गाइस अभी हमें मिल चुके हैं एक्स मास्टर ब्लॉग। क्या कराएंगे? हम इसको रैप कराएंगे, अच्छी रैप कराएंगे, इसको बढ़िया रैप कराएंगे। जैसे आजकल वो अपने जम्मू के राइडर कर रहे हैं ना, वो रैप इसको कराएंगे। और ये देख लो, ये कुछ क्रैश ऐसा हो चुका है, ये चीज भी डैमेज हो चुकी है, ये अपना क्लच लीवर भी थोड़ा सा लग गया है। और बाकी चलो फिलहाल ठीक है, तो नहीं है बच तो गया ये। आपको तो नहीं लगी? नहीं थोड़ी लगी है ना, यहाँ थोड़ा है दर्द। चलो कोई ना, कोई नहीं, बाइक करा लेंगे ठीक। बस ये है कि ये चीज टूट गई है, और अलाइनमेंट वो तो शुक्र करो ये था तो बच गया, ये खुला हुआ था बच गया। चलो कोई नहीं गाइस, इसको भी हम फिर करवाते हैं मॉडिफाई। तो आप मॉडिफाई वाली वीडियो के लिए तैयार रहिए गाइस, कमिंग सून। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं कि डुकाटी जो है काफ़ी प्यारी लग रही है, और इसमें एक्रापोविच एग्जॉस्ट लगा हुआ है, और Z900 में भी एक्रापोविच लगा हुआ है, और गार्ड्स वगैरह मंगाए भाई ने सारे लगा के रखे हैं, और काफ़ी सेक्सी आवाज़ है इसकी। और हार्ले मॉन्स्टर मॉन्स्टर मॉन्स्टर, और ये हमारे 250 सुपर बाइक। और भाई GT चेक करो, GT का नंबर चेक करो, PB35 AF 1000, और इसमें लगे हैं M4 के खतरनाक एग्जॉस्ट मजेदार। और आज काफी जनता पार्टी आई है हमारे साथ, तो कोई नहीं गाइस, निकलते हैं आगे हम लोग। और खतरनाक और काफी खतरनाक आवाज आ रही है भाई, काफी खतरनाक।
गाइस अभी हम बाइक वगैरह यहाँ से मोड़ रहे हैं क्योंकि अभी हमारा जो प्लान है वो किसी और जगह जाने का बन चुका है। तो गाइस राइडर सारे खतरनाक है।